आप देख रहे हैं मनक्याला स्टेशन पे गाड़ी पहुंच चुकी है और क्रॉस है अभी 48 टाउन का। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं अभी लाहौर से रावलपिंडी की तरफ जा रहा हूँ। जहाँ पर एक्सप्रेस में सारा दिन लाहौर से जेलम तक गर्मी थी, बहुत शदीद गर्मी थी, लेकिन अभी जब हम गुजर खान पहुँचे हैं तो यहाँ मौसम चेंज हो चुका है और ये आप देख रहे हैं कि इतनी शदीद तेज़ आंधी जो है चल रही है। ये अक्सर हो जाता है जब भी हम दोस्तों ये आप देख रहे हैं कि ये बड़ी तेज़ शदीद आंधी चल रही है। गाड़ी हमारी जो है वो अभी मुकरीला स्टेशन से रावलपिंडी की तरफ रवाना है। आंधी आप देख रहे हैं, शदीद आंधी है और ये अक्सर हो जाता है कि जब भी हम रावलपिंडी के एरिया में आते हैं तो मौसम चेंज हो जाता है, बारिश शुरू हो जाती है, बादल आ जाते हैं और जब डाउन पे जाते हैं लाहौर या फैसलाबाद की तरफ तो मौसम बहुत गर्म होता है। यही खूबी है रावलपिंडी के मौसम में। अब ये आप देख रहे हैं, ये अभी तकरीबन जो है वो 3:30 बजे का टाइम है और अंधेरा ऐसे छाया हुआ है कि बिल्कुल रात होने वाली है। ये आप देख रहे हैं कि ये आंधी बहुत तेज शदीद आंधी जो है वो इस टाइम, और हो सकता है कि इसमें अभी बारिश भी शुरू हो जाए, लेकिन अभी जस्ट तेज हवाएं हैं, गर्द आलूद हवाएं। कैमरा बाहर निकालते हैं तो हवा जो है उसको उड़ा लेके जाती है। दोस्तों आप देख रहे हैं कि कल्याण वहां से गाड़ी गुजर रही है और आंधी और तूफान की ये जी दोस्तों, ये आप देख रहे हैं मनक्याला स्टेशन पे गाड़ी पहुंच चुकी है और क्रॉस है अभी 48 टाउन का। जी बहुत ही खूबसूरत मौसम नज़ारे। गाड़ी जो है अभी मनक्याला स्टेशन पे खड़ी है। जब भी आप रावलपिंडी की तरफ आएंगे गुजर खान या जेलम के बाद मौसम ऐसा ही हो जाता है। ठंडी हवा है, अभी बारिश नहीं है, लेकिन मौसम बहुत ज़बरदस्त हो गया है। गाड़ी अभी जो है मनक्याला स्टेशन से निकली है रावलपिंडी की तरफ हम जा रही है। दोस्तों बहुत ज़्यादा तेज़ हवा है। मोबाइल जो है ये देखें, इस साइड पे लगता है बारिश हो रही है। क्या खूबसूरत हुस्न अल्लाह पाक ने रावलपिंडी को बख्शा है।
अभी टनल आने वाली है। जी दोस्तों गाड़ी अभी जो है वो सियाला स्टेशन। जी दोस्तों यहाँ पे क्रॉस होता है अक्सर गाड़ियों का, और ये जो चीज़ें बेचने वाले हैं बेसिकली ये बेच रहे होते हैं गेट पे, फाटक पे, और जो ही गाड़ी कोई रुकती है तो ये प्लेटफार्म पे आ जाते हैं, क्योंकि गर्मी हो या सर्दी हो तो मुसाफिर जो है वो यहाँ से चीज़ें जो है वो परचेज़ कर लेते हैं। मौसम बहुत प्यारा है। जी दोस्तों ग्रीन लाइन 6 टाउन सियाला स्टेशन से पास हो रही है। जी दोस्तों अल्लाह के करम से बारिश शुरू हो चुकी है। जी दोस्तों गाड़ी क्रॉस के बाद अब रावलपिंडी की तरफ दोबारा रवाना हो रही है। गाड़ी का क्रॉस था ग्रीन लाइन के साथ 6 टाउन के साथ। देखें खूबसूरत स्टेशन कितना खूबसूरत है, और उसमें पौधे जो हैं वो बहुत ज़बरदस्त लगाए गए हैं। ग्रीनरी जो है आपने देखी होगी रावलपिंडी डिवीज़न में हर स्टेशन पे जो है वो बहुत खूबसूरत पौधे लगे होंगे और सफाई होगी, और प्लेटफॉर्म पे कोई भी जो है वो आपको गंद नज़र नहीं आएगा। ये सियाला स्टेशन जो है आप देख रहे हैं। बारिश दोस्तों शुरू हो चुकी है और गाड़ी जो है अब अपने सफर की तरफ रवाना हो रही है। बारिश शुरू हो चुकी है और आप देख रहे हैं कि कैसा खूबसूरत मनाजर है। अभी गाड़ी जो है वो स्वाम ब्रिज से जो है वो पास होगी। गाड़ी की स्पीड अभी स्लो है क्योंकि लूप लाइन से जो है मेन लाइन पे आई है, तो गाड़ी अभी स्लो स्पीड में है। और अब नाले के ऊपर जो है वो गाड़ी जा रही है स्वाम ब्रिज। जी दोस्तों बारिश काफी तेज है और बारिश की मनाजर बात देख रहे हैं कि यहाँ पे देखें बहुत खूबसूरत पौधे लगाए गए रेलवे ट्रैक के साथ जो है। ये तकरीबन कोई 1 किलोमीटर के फासले पे जो है सारे दोनों साइडों पे जो है ये पौधे लगाए गए हैं। ये अभी टनल आएगी। दोस्तों गाड़ी अभी जो है वो चकराला स्टेशन के पास हो रही है। चकराला की ग्रीनरी और हुस्न जो है आपको पता ही है।
गाड़ी अब जो है वो रावलपिंडी स्टेशन पे पहुंच रही है। बहुत ही प्यारा मौसम है, रावलपिंडी में बारिश हुई है अभी हुई है। और आपने देखा कि ये हमेशा रावलपिंडी में मौसम जो है वो बड़ा ज़बरदस्त होता है, बारिश रेल कार 104 डाउन जो है वो तैयार खड़ी है प्लेटफॉर्म नंबर 3 पे। और हमारी गाड़ी जो है वो प्लेटफॉर्म नंबर 5 पे पहुंच चुकी है। ये दोस्तों ये देख रहे हैं कि 104 डाउन रेल कार रावलपिंडी से लाहौर की तरफ रवाना हो रही है। GU 24566 जो है इसको लीड कर रहा है।